अच्छा जी, ये हैं जी मोहम्मद उमर, जो लेफ्ट हैंडर बैट्समैन है। ये मोहम्मद हसन है, ये भी लेफ्ट हैंडर बैट्समैन है। और ये मोहम्मद हसान है, लेफ्ट हैंडर बैट्समैन। 3 खिलाड़ी हैं। अब जरा अपनी आप एथलेटिक एक्सरसाइज करेंगे यहाँ पे। चलो शाबाश, शाबाश, यहाँ पे इसके साथ। गुड, जबरदस्त, वेरी गुड, वेरी गुड। जारी रखे, शाबाश, वेल डन। वहाँ पे फैनी सामने जाके। हाँ जी, अब खिलाड़ी क्रिकेट के साथ साथ अपनी प्रैक्टिस भी करते हुए अपने आप को फिट रखने के लिए वहाँ पे करो, ये सामने विकेट के पास। वेल डन, वेल डन। अब भी जाओ वहाँ पे। गुड, नीचे जाओ, थोड़ा सा नीचे जाएंगे। वेल डन, वेल डन। अब जरा वो लगाओ ना, कलाबाजी लगाओ। इधर नहीं ना, वहाँ पे सामने लगाओ, ये यहाँ पे। माशाल्लाह जी, एथलेटिक प्रैक्टिस जारी है इस वक्त। खेल के बाद, क्रिकेट के बाद अब थोड़ी सी वर्जिश जारी है ग्राउंड में। एक हमारे साथ जो लाइव हैं माशाल्लाह 7 लोग। वेल डन, ज़बरदस्त। फैनी, उमर आप भी वहाँ सामने जाओ विकेट के पास। फैनी आ जाओ फिर से, वहाँ पे विकेट के पास करो ना। ये फैनी यहाँ पे करो। गुड, ये जहाँ पे उमर ने किया है, ज़बरदस्त। वेल डन, ग्रेट। एक बार फिर से करें। गुड, अब बॉल लेने जाके जाए। जबरदस्त, ग्रेट, वेल डन, जारी रखें। गुड गुड गुड। अब जरा सामने आ जाओ ना, वहाँ पे खड़े जाए, ये यहाँ पे खड़े जाए। उमर, तारफ कराएं जरा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम उमर है। सही तरह से। मैं लेफ्ट खिलाड़ी हूँ। और हाँ, मैं कहाँ पे रहता हूँ? मैं कहाँ पे रहता हूँ? मैं कैल्स पजे में रहता हूँ। ये देखिए, वो सही तरह से तारफ कराओ अपना। हाँ, और तो हसन आप तारफ कराओ अपना। ये ना छोटा नन्हा मुन्ना खिलाड़ी आ गया जी। हाँ, मेरा नाम हसन अकील अब्बासी है और मैं कैल्स पजे में रहता हूँ। कैल्स पजे कहाँ है? इधर आज़ाद कश्मीर में। शाबाश शाबाश, ऐसे है। तो वो देखो वो दिखा रहे हैं आपको, वो जाओ वहाँ पे जाके खेलो। हाँ हाँ हाँ, वहाँ पे जाओ। जाओ, ठीक है। अब थोड़ी सी प्रैक्टिस करो, फिर उसके बाद हम बंद करेंगे अपना लाइव सेशन। माशाल्लाह, लाइक करो। लगी है कि बच गए हो? अच्छा ठीक है, अब करो। अब इधर मुड़ के, अब वहां से इधर मुड़ के आओ। देखना, असर को नहीं मार देनी है। पहले तुम ही करो। बस इधर किधर जा रहे हो? इधर से नहीं आती, बस यहीं पे, वहां से आगे पीछे। वहां पे जिस तरह खड़े होते रहते हो, हाथों के बल, वो खड़े हो जाओ, हाथों के बल खड़े हो जाओ ऐसे, यहाँ पे जाके। आप भी आगे जाए, इधर इधर उधर उधर नहीं आ रहा है नजर। वहां पे जहाँ पे आसान है, वहां पे आसान के पास। ये गुड, जबरदस्त। क्रिकेट के साथ साथ एथलेटिक एक्सरसाइज भी करते हैं ये बच्चे। वेल डन। हसानी, आप क्या कर रहे हो? लाइव सेशन इस वक्त चल रहा है। हम अपने जितने भी दोस्तों ने हमें ज्वाइन किया है, सबको वेलकम करते हैं। काइंडली वीडियो को लाइक कीजिए और वहाँ जाके ये कुछ नहीं करेंगे, ये कुछ नहीं करेंगे। कहना दोस्तों वीडियो को लाइक करें, वहाँ पे जाओ सारे, दोनों करो। वीडियो को लाइक करो। उमर, वीडियो को लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब किया। आप भी आगे जाओ। वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंट कर दिया करो।